पाली के राणावास रेलवे फाटक के पास स्थित बरामदे में एक व्यक्ति का शव मिलने से सनसनी फैल गई। वहीं शव का पता चलने पर ग्रामीणों ने पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लिया, जहां मृतक की पहचान राणावास निवासी जसनाथ के रूप में की गई है। वहीं मृतक के परिजन भी मौके पर पहुंच चुके हैं। न्यूटन करियर जयपुर का एक ऐसा लक्ष्य भेदी इंस्टीट्यूट जहां बच्चों को सिर्फ किताब ही नहीं, प्रैक्टिकल ज्ञान भी दिया जाता है। यहीं से शुरू होती है बच्चों के करियर की मजबूत फाउंडेशन, जहां प्रशिक्षित प्रशिक्षकों की टीम दिन रात मेहनत कर तैयार करती है एकलव्य। आप भी अपने बच्चों को न्यूटन करियर इंस्टीट्यूट में एडमिशन दिलाकर कर सकते हैं उनके सपने पूरे। आज ही स्क्रीन पर लिखे नंबरों पर कॉल करें और अपने बच्चों के भविष्य को दें नई दिशा।